स्पेस बहुत ही खतरनाक जगह है। यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। फिर भी हम इंसानों ने इस जगह पर फतेह हासिल की है। हमने हमारी सीमाओं को लांघकर कई बार खतरों से भरे इस स्पेस में खतरनाक मिशन आयोजित किए हैं, जिनमें कई बार हमें सफलता मिली है तो कई बार हमें निराशा हाथ लगी है। और दोस्तों, इसके लिए हमने स्पेस में भेजे हुए कई जानवरों को और कई इंसानों को भी खोया है। आज हम दोबारा चांद पर पहुंच गए हैं और मंगल पर मिशन आयोजित कर चुके हैं। दोस्तों, ये सब मुमकिन हो पाया है अपनी जान जोखिम में डालकर स्पेस में पहले जाने वाले वॉलंटियर्स की वजह से। तो चलो दोस्तों, आज देखते हैं उन वॉलंटियर्स को और उन सच्चे स्पेस मिशन की असली कहानियां। लाइका स्पेस ट्रेवल करने वाली पहली एनिमल थी। लाइका से पहले कुछ इंसेक्ट और एल्बर्ट एक नाम के बंदर ने भी अंतरिक्ष यात्रा की थी, लेकिन वो सिर्फ अर्थ की 1.25 मीटर सीमा तक ही सीमित थी। इसलिए एक्चुअल स्पेस में ट्रेवल करने वाले पहले एनिमल का खिताब लाइका के नाम रहा। सन 1950 ये वो दौर था जब इंसान स्पेस में जाने के लिए बेताब था और उसके लिए उसने एक एक्सपेरिमेंटल स्पेस मिशन आयोजित किया, जो इंसान को स्पेस में भेजने से पहले जानवर को वहां भेजकर किए जाने वाला एक प्रयोग था। इस मिशन का मकसद बस ये जानना था कि क्या आउट स्पेस में कोई इंसान जिंदा रह सकता है या नहीं। और इसके लिए रशियन वैज्ञानिकों ने मॉस्को की सड़कों से एक 3 साल की आवारा फीमेल डॉग लाइका को उठाया और 3 नवंबर 1957 के रोज लाइका को स्पुतनिक 2 नाम के स्पेस क्राफ्ट में बैठाया गया। बेचारी लाइका को तो ये भी मालूम न था कि वो किस प्रयोग का हिस्सा बनने जा रही है। खैर दोस्तों, स्पुतनिक 2 स्पेस क्राफ्ट में ऑक्सीजन जनरेटर, कार्बन ऑब्जॉर्बर फैन, एक हफ्ते का भोजन और वो चीजें थी जो एक डॉग को जिंदा रखने के लिए चाहिए थी। आखिर इस स्पेस क्राफ्ट को लॉन्च किया गया। वो सक्सेसफुली लॉन्च हुआ भी, लेकिन टेक्निकल गलती की वजह से क्राफ्ट का एक हिस्सा उससे अलग नहीं हो पाया और इस वजह से स्पेस क्राफ्ट के अंदर का टेम्परेचर बढ़ने लगा। केबिन में गर्मी का पारा इतना बढ़ गया कि लाइका उसे सह नहीं पाई और वो गर्मी से लगातार 4 घंटों तक जूझती रही और आखिर में असहनीय ताप ने लाइका की जान ले ली। लाइका की मौत के बाद ये स्पेस क्राफ्ट लगभग 5 महीने तक पृथ्वी के चक्कर लगाता रहा और अंत में 14 अप्रैल 1958 के दिन क्राफ्ट अर्थ के वायुमंडल में दाखिल होते ही लाइका के शव के साथ जलकर खाक हो गया। उसके बाद पूरे विश्व के लोगों ने लाइका के प्रति संवेदना व्यक्त की। बाद में रशियन गवर्नमेंट ने लाइका को सम्मान देते हुए उसकी प्रतिमा भी बनवाई। दोस्तों, कहा जाता है कि 60 के दशक में रसिया ने 57 कुत्तों को एक्सपेरिमेंट के लिए स्पेस में भेजा था, जिनमें से कई सारे मारे गए, कुछ वापस भी आए थे और जो वापस आए थे उन्हें दोबारा स्पेस में भेजा गया था। पर विश्व की आलोचनाओं से बचने के लिए रसिया ने अपने सारे मिशन जाहिर नहीं किए थे। हाम चिंपांजी। दोस्तों, लाइका के जैसी ही कहानी है हाम चिंपांजी की। 60 के दशक में अंतरिक्ष के दौर में अमेरिका रसिया से पीछे नहीं रहना चाहता था और इसलिए उसने भी अपनी दावेदारी साबित करने के लिए कई सारे मिशन आयोजित किए। और दोस्तों, इस कहानी का मुख्य किरदार है चिंपांजी। फ्रांस के कैमरून में जन्मे क्यूट से चिंपांजी को कुछ लोगों ने उसकी मां से छीनकर मियामी के एक जू में बेच दिया था। उसके बाद इस चिंपांजी को वहां से यूएस एयरफोर्स ने खरीद लिया और सन 1959 में इसे हेलोमेन एयरबेस पर लाया गया। यहाँ हाम जैसे कई सारे और चिंपांजी भी थे और यहाँ बंदरों पर कई सारी टेक्निक्स और क्लासिकल कंडीशनिंग पर आधारित एक्सपेरिमेंट किए जाते थे, जिनमें इन्हें सेल्फ कंट्रोल और सेल्फ एनालिसिस करना सिखाया जाता था। हाम इन प्रयोगों में सबसे अच्छा काम करने लगा था और इसीलिए वैज्ञानिकों ने इसे बड़े मिशन के लिए तैयार किया। दोस्तों, मिशन स्पेस में जाने का था और मिशन का मकसद ये जानना था कि आउटर स्पेस में पृथ्वीवासी प्राणी अपनी दैनिक गतिविधि कर सकते हैं या नहीं। इस मिशन के लिए हाम चिंपांजी को पनिशमेंट वे रिवर किट टेक्निक का उपयोग कर स्पेस सूट पहनना, क्राफ्ट में रहना और क्राफ्ट में जिंदा बचे रहने की हर तरकीब सिखाई गई। दोस्तों, हाम ने भी निराश नहीं किया। उसने बड़ी शिद्दत से वो हर चीज सीखी जो उसकी ट्रेनिंग का हिस्सा थी। दोस्तों, आखिर वो वक्त आ गया जिसका अमेरिकी वैज्ञानिकों को बेसब्री से इंतजार था। 13 जनवरी 1961 इसके अगले दिन हाम को स्पेस में भेजा जाना था। उस दिन वहां पर सभी लोगों ने हाम को अपना बहुत सारा प्यार, बहुत सारा खाना पीना और अपना वक्त दिया। उस दिन उसे वो हर चीज करने दी
जो उसे करनी थी। सबको मालूम था कि ये दिन हाम की जिंदगी का आखिरी दिन हो सकता था। वैज्ञानिकों के अनुसार उसके जिंदा आने की उम्मीद कम थी। खैर दोस्तों, अगले दिन होम को स्पेसक्राफ्ट में बिठाया गया। उसके शरीर पर सेंसर्स लगाए गए ताकि उसकी हर एक्टिविटी को रिकॉर्ड किया जा सके। आखिर में हाम का स्पेसक्राफ्ट लॉन्च हुआ। अपार गति से वो स्पेसक्राफ्ट उड़ने लगा। ऊंचाई पर जाते हुए और गुरुत्वाकर्षण को चीरते हुए उसने अर्थ के ओजोन लेयर को पार कर दिया और अब वो आउटर स्पेस में था, असली अंतरिक्ष में। कुछ समय एक्चुअल स्पेस में रहने के बाद हाम के क्राफ्ट का कैप्सूल अलग होकर पृथ्वी की ओर मुड़ा और अटलांटिक ओशन की ओर बढ़ा और हाम का कैप्सूल धीमी गति से नीचे आ ही रहा था। अचानक अटलांटिक समुद्र में इसकी क्रैश लैंडिंग हुई। अब सब समझ गए थे कि हाम अब नहीं बचा हुआ। कैप्सूल को पानी से निकाला गया और अब तक अमेरिकन वैज्ञानिकों ने ये जान लिया था कि स्पेस में कोई जीव अपनी दैनिक एक्टिविटीज कर सकता है। उन्हें जो रिजल्ट्स डेटा चाहिए थे उनको मिल चुके थे। मिशन अब पूरा हो चुका था, लेकिन हाम की क्रैश लैंडिंग का उन्हें अफसोस था। सब सोच रहे थे कि हाम की बॉडी का क्या हाल हुआ होगा। जब वैज्ञानिक ने कैप्सूल खोला तो उसने पहले सॉरी बोला और गेट ओपन किया और गेट को खोलते ही दोस्तों ये क्या हाम जिंदा था? जी हाँ, सही सुना आपने, हाम जिंदा था। सब आश्चर्यचकित थे। बस उसके मुंह पर थोड़ी सी चोट थी, लेकिन वो सही सलामत था। इस घटना के बाद हाम पूरी दुनिया में फेमस हो गया। पर दोस्तों, ये फेमस हाम जब किसी काम का न रहा तो उसे एयरफोर्स ने वाशिंगटन के एक जू को दे दिया। वहाँ उसे पिंजरे में रखा गया और 17 सालों के बाद उस पिंजरे में ही हाम की मौत हो गई। मानव जात के विकास के लिए हाम नाम के इस चिंपांजी का भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। पर दोस्तों, साफ पता चलता है इंसान कितना मतलबी है। अपने मतलब को हल करने के लिए कुछ भी कर सकता है। यूरी गागरिन। दोस्तों, चूहे, डॉग और चिंपांजी के परीक्षण के बाद अब समय आ गया था कि खुद इंसान स्पेस में अपनी मौजूदगी दर्ज कराए। अब वक्त था इंसान को स्पेस में भेजने का और संपूर्ण मानव जाति की तरफ से ये जिम्मा लिया सोवियत रूस के यूरी गागरिन ने। सोवियत रूस ने जब अंतरिक्ष यात्री की ट्रेनिंग के लिए आवेदन मांगे तो रशिया में कभी 3000 से भी ज्यादा आवेदन आए थे। इन 3000 लोगों में से यूरी गागरिन के साथ 20 लोगों को चुना गया और अंत में फाइनल सिलेक्शन यूरी गागरिन का हुआ। और अंत में सारी तैयारी और ट्रेनिंग के बाद दिन आया इंसान को स्पेस में भेजने का। 12 अप्रैल 1961 यूरी गागरिन के लिए एक खास किस्म का स्पेसक्राफ्ट उन्हें स्पेस में ले जाने के लिए तैयार था और यूरी गागरिन रशियन शब्दों में बोले, हम दूर चले। इन आखिरी शब्दों के बाद उन्होंने इस स्पेस के लिए उड़ान भरी। मजेदार बात यह है दोस्तों, यूरी गागरिन ने कई फाइटर जेट को 360 डिग्री घुमा दिया था। वो आज अपने ही स्पेसक्राफ्ट को कंट्रोल नहीं कर सकता था। जी हाँ दोस्तों, यूरी गागरिन के अंतरिक्ष अभियान के स्पेसक्राफ्ट को पृथ्वी से कंट्रोल किया जा रहा था। इस पर उनका कोई कंट्रोल नहीं था। बेकना से जब लोकल टाइम के अनुसार सुबह के 6:07 पर और मॉस्को के टाइम के अनुसार सुबह के 9:07 पर गागरिन के स्पेस ने जब उड़ान भरी तो ये समय इतिहास में दर्ज हो गया, क्योंकि पहली बार किसी इंसान ने अपनी सीमाओं से परे अंतरिक्ष में जाने का साहस किया था। इस उड़ान के बाद गागरिन स्पेस में पहुंचे तो पृथ्वी का प्रभामंडल देखकर आश्चर्यचकित हो गए। उन्होंने वहां से कहा कि पृथ्वी पर पड़ने वाली बादलों की परछाई एक अहालत दृश्य खड़ा करती है। उड़ान की 10 मिनट बाद उन्होंने ये भी कहा कि जीरो ग्रेविटी का अनुभव बहुत ही मजेदार है। वापसी को याद करते हुए गागरिन ने बताया कि यान का बाहरी रक्षा कवच बहुत ही तेजी से तप रहा था और विंडो से मैं उस धधकती आग की लपटों को देख सकता था, लेकिन मेरे केबिन का ताप 20 डिग्री सेल्सियस तक था। उड़ान के लगभग 108 मिनट के बाद गागरिन सही सलामत पृथ्वी पर लौट आए और गागरिन रातों रात सुपरस्टार बन गए थे। उनको कई सारे पुरस्कारों से नवाजा गया और इसके बाद कई सारे लोग अंतरिक्ष में गए और इंसानों ने चांद पर कदम रखा और आज हम उस दौर में हैं, मंगल पर कोलोनाइजेशन शुरू करने की सोच रहे हैं। और दोस्तों, ये लाइका, हाम और गागरिन जैसे कभी न भुलाए जाने वाले पृथ्वीवासियों के कारण ही मुमकिन हो सका है।